एक दिन भालू अपनी भूख मिटाने फॉरेस्ट में जा रहा था। जैसे ही भालू खाई के किनारे चला गया, अचानक भालू नीचे खाई में गिर गया। ऊपर बंदर अपने दोस्तों के साथ खेल रहा था। उसने नीचे आवाज सुनी। बंदर ने तुरंत सोचा। बंदर ने कहा, हम सब मिलकर उसे बाहर निकालना होगा। सब मिलकर नीचे रस्सी को नीचे फेंका। भालू ने रस्सी जोर से पकड़ी और धीरे से सब मिलकर उसे ऊपर खींचने लगे। जिसे ही भालू ऊपर आया, भालू ने सबका धन्यवाद किया और बोला, तुम सब मेरे सच्चे दोस्त हो।